पहले सोची क्या बनाऊँ। आ गया आइडिया, फटाक से ले आई आंवला, गाजर और बीट। आंवला का पानी वेस्ट नहीं होना चाहिए, इसलिए इसको मैं पीऊँगी। अब करेंगे इसको बीट से इसके अलग। अब मैं तो गरीब हूँ, तो अब तो मैं बीट से भी उसका हटाऊँगी। अब गाजर और बीट को छोटा छोटा काट लूँगी ये, और उसके बाद उसको पीस देना है। अब चढ़ा दी हूँ गैस पे और थोड़ा इसको पकाना है। और इसमें मैंने 2 चीज़ें डाली हैं, आप लोग कमेंट में गेस करें। और इसको एकदम अच्छे से इसको पकाना है। गैस फ्लेम एकदम लो होना चाहिए। तब तक मैं थक चुकी हूँ बहुत ज़्यादा, हाथ का भी बैंड बज चुका है। और ये अब चलाना है तेज़ी तेज़ी। और ये मैंने उसको प्लेट में लगा के कट कर लिया और ये बन गया।